तो मेरे भाई आज मैं आप सभी को दिखाने वाला हूँ स्वराज ट्रैक्टर से किए गए 3 ऐसे खतरनाक और डेंजरस स्टंट जिन्हें देखकर आपके पसीने छूट जाएंगे और लास्ट वाले को तो भूल कर भी मिस मत कर देना क्योंकि आप उसे देखकर बेहोश भी हो सकते हैं मेरे भाई। तो नंबर 3 पर आता है ये वाला स्टंट, आप लोग देख ही सकते हो कितना खतरनाक स्टंट किया है भाई ने। एंड नंबर 2 पर आता है गाइस ये वाला स्टंट, आप लोग देख ही सकते हो कितनी जबरदस्त और खतरनाक स्टंट किया है भाई ने। एंड नंबर 1 बताने से पहले गाइस अगर आप लोग भी किसान के पुत्र हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।